वालेकुम। आज हम चेक कर रहे हैं एक मान का ट्रक में प्रॉब्लम है स्टार्टिंग की। जाल टेस्ट V9 मैंने इसको लगाए हुए हैं। मान पे जाते हैं। TGM गाड़ी है, 2013 मॉडल। मेन सिस्टम में जाते हैं। FFR डायग्नोस करते हैं। एक ग्रिप की सिलेक्शन लाजमी है इसमें, एक नहीं करेंगे तो कनेक्ट नहीं होगा। डायग्नोस हो रहा है गाड़ी में प्रॉब्लम है स्टार्टिंग की। ये इसका EDC हमने खोला हुआ है। देखते हैं फॉल्ट कोड गए हैं गाड़ी में। बहुत सारे कोड्स आ रहे हैं, क्लियर करते हैं इनको। कोई कोड नहीं रहा। अभी इसके सिस्टम डेटा चेक करते हैं। गाड़ी में जो फॉल्ट निकाला है मैंने EDC का। गाड़ी में मसला EDC का है। इसके करंट शंट ये सब मेन करंट है इसके, वो आ रहे हैं ओके, और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। गाड़ी का इंस्ट्रूमेंट भी ऑन नहीं हो रहा, कोई कुछ भी स्विच ऑन करे कोई कुछ भी नहीं हो रहा। अभी चेक करेंगे इसको। FFR इसका ये लगा है, इसकी लोकेशन ये है। ये इसका फ्यूज़ बॉक्स है, ZBR लगा है। TGM 18240 है। ये सिस्टम डिस्प्ले है मान का। माशाल्लाह बहुत प्यारा स्कैनर है यार जाल टेस्ट। अच्छा तो दोस्तों हमारे YouTube चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और सब्सक्राइब करें, आगे दोस्तों के साथ शेयर करें। किसी भी गाड़ी में, पाकिस्तान में हो चाहे ओमान में हो, कोई भी गाड़ी हो, ओमान, वाल्वो, मर्सिडीज़, मशीन, कोई भी टूल चाहिए हो, C4, मान, मर्सिडीज़ का कोई भी जाल टेस्ट भी चाहिए हो वो भी मिल जाएगा। ZBR डायग्नोस करते हैं। किसी भी भाई को कोई भी सामान चाहिए हो, ऑनलाइन ट्रेनिंग चाहिए हो, फेस टू फेस चाहिए हो, वो मिल जाएगी। ठीक है, डायग्नोस करते हैं। इसमें क्या कोड आ रहे हैं।